नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल ऑनलाइन स्टडी 07 पर। तो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद करता हूं सभी अच्छे होंगे, घर पे होंगे, सुरक्षित होंगे और जमकर तैयारी कर रहे होंगे। तो दोस्तों, जैसा कि थंबनेल आप देख रहे हैं, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप घर पर टाइपिंग करते हैं और आपकी 50 की स्पीड आती है तो आपके हॉल में जाते हुए 30 की स्पीड क्यों हो जाती है। अगर आप घर पर ही टाइपिंग सीखना चाहते हैं तो कैसे सीख सकते हैं और किन 5 तरीकों का इस्तेमाल करके आप कभी भी किसी भी एग्ज़ाम में फेल होने से बच सकते हैं। तो इन सभी चीज़ों के बारे में आज मैं आपको बताऊंगा। और मैं आपको बता रहा हूं तो मैंने UPSSC, इलाहाबाद हाई कोर्ट ARO, इलाहाबाद हाई कोर्ट क्लर्क, SSC, इन सारे एग्ज़ामों की टाइपिंग क्वालिफ़ाई की है और क्वालिफ़ाई करने के बाद ही मैं आपको ये सारी चीज़ें बता पा रहा हूँ। तो ऐसा नहीं है कि मैंने खुद नहीं किया है और आपको बता रहा हूँ। इससे पहले भी मैंने 2016 और 2019 दोनों के लिए एक प्लेलिस्ट बना रखी है जिसमें आप शुरू से लेकर आखिरी तक सब कुछ एक एक स्टेप टाइपिंग की सीख सकते हैं। तो चलिए हम बात करते हैं। और ये जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ इनको बहुत ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि अभी आपको मालूम है NTPC का एग्ज़ाम भी टाइपिंग वाला शुरू होने वाला है, तो उसमें भी आपको काफ़ी हेल्प करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली चीज़ मैं बता दूँ, आपको जब भी घर पर टाइपिंग कर रहे हैं लगातार टाइपिंग नहीं करनी है। लगातार टाइपिंग करने का मतलब ये होता है कि बच्चे क्या करते हैं, टाइपिंग करना शुरू करते हैं और 2-2 घंटे 3-3 घंटे लगातार टाइपिंग करते हैं। तो इससे आपकी स्पीड नहीं बढ़ेगी और स्पीड घट और जाएगी और आप उस माहौल से दूर हो जाएंगे जो आपको एग्ज़ाम हॉल में मिलने वाला है। आपको करना क्या क्या है, आपको 10-10 मिनट की स्लॉट में टाइपिंग करनी है। 10 मिनट आपने हिंदी कर ली, 10 मिनट आपने इंग्लिश की कर ली, उसके बाद 5 मिनट का रेस्ट कर लिया। ठीक है, 5 मिनट या 10 मिनट का, फिर 10 मिनट की टाइपिंग, फिर 10 मिनट की इंग्लिश। ये दोनों जो टाइपिंग करेंगे ना 10 मिनट की 10 मिनट की, तो उनमें गैप मत करिएगा, उनमें 1 से 2 मिनट का ही गैप रखिएगा, लेकिन उनको आप लगातार ही करिएगा, ज़्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है, या आप कर सकते हैं इसको करने के बाद 5 मिनट का गैप ले लें, फिर 10 मिनट की टाइपिंग हिंदी या 10 मिनट की टाइपिंग इंग्लिश में कर लीजिएगा। ठीक, दूसरी बात कि जब भी आप टाइपिंग करें बिना देखे टाइपिंग करने की कोशिश करें। देखिए होता क्या है, बहुत से बच्चे देख कर टाइपिंग करते हैं और उनकी स्पीड भी अच्छी खासी निकलती है, 30 प्लस ही उनकी स्पीड रहती है। लेकिन मैं ये बता दूं आपको, अपने अनुभव से बता रहा हूं कि अगर आप बिना देखे टाइपिंग नहीं करते हैं तो आपकी 30 प्लस के बाद स्पीड बढ़ना बंद हो जाएगी। 30 प्लस तो आप कर सकते हैं, लेकिन आप 40-50 अगर इस तरह से स्पीड आपको लेनी है तो आपको बिना देखे टाइपिंग करनी होगी। आप मेरी बात समझ रहे होंगे। और एक बार हो सकता है थोड़ा मुश्किल रहे, लेकिन आप एक बार ट्राई करिएगा, निश्चित रूप से आप देखेंगे कि आपकी स्पीड कब 50 पहुंच गई आपको मालूम भी नहीं चलेगा। अब हम तीसरी बात पर आ जाते हैं। आपकी जब आप घर पे टाइपिंग करते हैं तो मैंने देखा है अक्सर बच्चे जो जो उनकी मेज़ होती है और जो उनकी चेयर होती है वो स्टैंडर्ड साइज़ पे नहीं रखते हैं, मतलब कि वो अपने आराम के हिसाब से बैठते हैं और टाइपिंग करते हैं। ऐसा आपको नहीं करना है। आपको स्टैंडर्ड साइज़ पर ही अपनी मेज़ और अपनी कुर्सी को रखना है और आपको टाइपिंग करनी है। स्टैंडर्ड साइज़ का मतलब क्या होता है, जैसे आपको मालूम है कि हॉल में किस तरीके की मेज़ रहती है, जो कि स्टैंडर्ड साइज़ होता है, उसी साइज़ की मेज़ पर आपको अपना कंप्यूटर डेस्कटॉप रखना है, कीबोर्ड रखना है और एक नॉर्मल चेयर जो स्टैंडर्ड साइज़ की होती है उस पर बैठकर आपको टाइपिंग देनी है। ये भी चीज़ आपको ध्यान रखना है। और बहुत छोटी-छोटी चीज़ बता रहा हूँ, लेकिन वो चीज़ें आपको कितना फ़ायदा देंगी ये आप जब कल से अप्लाई करेंगे तब आपको मालूम चलेगा। और अगर आपका NTPC का एग्ज़ाम है तो ज़रूर इन चीज़ों को फॉलो करिएगा और देखिए आपको कितना फ़ायदा होता है। एक चीज़ बता दूँ, जब भी आप टाइपिंग करें तो बहुत से बच्चे क्या करते हैं, कान में लीड लगाकर टाइपिंग करते हैं, गाना सुनते जाते हैं और टाइपिंग करते जाते हैं। ऐसा नहीं करना है। दूसरी चीज़, किसी से बात नहीं करनी है। जब भी टाइपिंग आपको करनी है 10 मिनट की, बीच में किसी से बात नहीं करनी है, कुछ भी बात नहीं करनी है। उसके बाद चौथी बात जो आपको बहुत ध्यान रखनी है वो ये है
कि आपको जो अपनी उंगलियां हैं उनको बिल्कुल सही तरीके से रखकर टाइपिंग करनी है। अब सही तरीका क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ, एक चित्र के माध्यम से आपको दिखाता हूँ। तो ये आप देख रहे होंगे, ये थोड़ा मैं इसको छोटा कर लेता हूँ। देखिए एक क्या होता है, जब हम लोग घर पर टाइपिंग सीखते हैं तो हमें ये चीज़ों का नहीं मालूम होता है कि कितना ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। देखिए आप टाइपिंग करेंगे, आप किसी भी उंगली से किसी भी वर्ड को दबाएंगे, किसी भी की को आप प्रेस करेंगे तो निश्चित रूप से आप 20, 25, 30 की स्पीड ले आएंगे, आराम से आ जाएगी, आपकी कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर आपको 50 प्लस स्पीड रखनी है तो आपको इसी स्टैंडर्ड साइज से वर्ड को प्रेस करना है, जैसा कि इसमें चित्र के माध्यम से बना होगा, आपको दिखाई रहा होगा। इस उंगली से आपको इस बटन को प्रेस करना है, इस उंगली से इसको, इस वाली से इसको, और इस वाली बटन को इस फिंगर से प्रेस करना है। जब भी आप इसको दबाएंगे तो आपको अंगूठे का इस्तेमाल करना है और इस वाले अंगूठे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं ना, ये आपको बहुत छोटी लग रही होगी, लेकिन निश्चित रूप से जब आप इन स्टैंडर्ड साइज से स्टैंडर्ड तरीके से अपनी उंगलियों को रखेंगे, उस कीवर्ड से उसी की को दाबेंगे, अपनी फिंगर से उसी की को दाबेंगे जिस की से यहाँ पर मेंशन किया है, तो आपकी स्पीड निश्चित रूप से बढ़ेगी। और एक लास्ट में मैं जाते जाते एक चीज़ बता देता हूँ, जिससे अगर आप करेंगे तो निश्चित रूप से आप कभी भी कोई भी पैराग्राफ, चाहे जितना पैराग्राफ बड़ा आ जाए, चाहे कुछ भी आ जाए, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। और जो एनटीपीसी वाले बच्चे हैं वो खास कर ध्यान रखिएगा, ये बिल्कुल मैं लास्ट में आपको बता रहा हूँ, बिल्कुल ऐसी चीज़ बता रहा हूँ जो आपको करना है। पहली चीज़ ये, अगर बड़े बड़े पैराग्राफ आ जाएँ, इंग्लिश में बड़े बड़े पैराग्राफ आ जाएँ, बड़े बड़े वर्ड आ जाएँ, तो आपको क्या करना, घबराना नहीं है। आपको एक एक वर्ड पढ़कर वर्ड पर ध्यान दीजिएगा। जैसे मान लीजिए राम लिखा है, तो आप ऐसे राम पढ़ के नहीं, जैसे मैं ये एग्जांपल ले रहा हूँ, बड़ी स्पेलिंग कोई आएगी, आपको एक एक वर्ड को पढ़कर, मान लीजिए 10 वर्ड की स्पेलिंग आ गई तो आपको 10 वर्ड एक एक पढ़कर आपको टाइप करना है। और लास्ट में एक चीज़ को करिएगा, अगर घर पर आप टाइपिंग कर रहे हैं तो बहुत से बच्चे क्या होते हैं, जैसे ये देखिए इस तरह का कीबोर्ड होता है, ये कीबोर्ड हम ले आए घर पर, उसी से हम टाइपिंग करते हैं और घर पर इसी से टाइपिंग करते करते आपका हाथ, आपकी उंगलियां सेट हो जाती हैं। और जब उंगलियां आपकी सेट हो जाती हैं और जब परीक्षा हॉल में जाते हैं तो आपको दूसरा कीबोर्ड मिल जाता है और जिस पर आपकी उंगलियां सेट नहीं होती हैं और आपकी स्पीड 50 से घटकर 30 आ जाती है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको 2 से 3 कीबोर्ड अपने पास रखने चाहिए और उन पर बदल बदल कर टाइपिंग आपको करनी चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि आप आज ही जाएं और 3-4 कीबोर्ड खरीद लें, ऐसा आपको नहीं करना है। आपके आसपास या जिसके साथ आप टाइपिंग सीख रहे हैं सभी लोग अलग अलग कंपनी का कीबोर्ड खरीद लीजिएगा। और एक चीज़ और बता दूं, मैंने 3 कीबोर्डों के लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। वो जो कीबोर्ड हैं सस्ते भी हैं और स्टैंडर्ड भी हैं, आप चाहें तो उनको ले सकते हैं, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। अब आपको क्या करना है, आपको केवल एक ही कीबोर्ड खरीदना है और उसके बाद अपने दोस्तों को अलग अलग कीबोर्ड दिला देना है। मान लीजिए आपके 3 दोस्त हैं, 3 दोस्तों ने एक कीबोर्ड ले लिया, एक आपने ले लिया, 4 कीबोर्ड हो गए और आपस में बदल बदल के टाइपिंग करनी है। फिर जब आपकी आदत हो जाएगी कि आपको कोई भी कीबोर्ड मिल जाएगा और आप उस पर स्पीड 50 की ला रहे हैं, तो आपको वहाँ कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। तो ये जो मैंने चीज़ें बताई हैं, वैसे तो मैंने 5 टिप्स बताए थे और मेरे ख्याल से 5 से ज़्यादा टिप्स हो गए हैं। फिर भी अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं आपको बेसिक से और एडवांस तक बताऊंगा और आप यकीन मानिए कभी भी फेल नहीं होंगे। मैंने कभी भी कोचिंग में जाकर टाइपिंग नहीं सीखी, मैंने घर पर ही सीखी और उसके बाद 5 से 6 एग्ज़ाम की टाइपिंग क्वालिफाई की है। आप मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा, कुछ भी पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, जैसा मैं बता रहा हूँ बस वही करते जाइएगा। बस कीबोर्ड ज़रूर खरीद लीजिएगा एक,
और वो भी स्टैंडर्ड साइज़ का। जैसे मैंने बताया आपको, कोई ऐसा नहीं है गेमिंग वाला कीबोर्ड नहीं ख़रीदना है। भले ही आप हमारे लिंक से ख़रीदें या ख़रीदें, आपको जब भी कीबोर्ड ख़रीदें उससे बोल दें कि टाइपिंग के लिए हमें कीबोर्ड चाहिए, और अगर इस तरीके का कीबोर्ड हो तो बेस्ट है। और वैसे मैंने 2 से 3 कीबोर्ड के लिंक नीचे दिए हैं, आप उनको भी देख सकते हैं और वहाँ से भी ले सकते हैं। और मेरे ख्याल से मैंने जो कीबोर्ड देखे हैं वो आपके बाज़ार से जो रेट है उससे सस्ते हैं, फिर भी आप एक बार मिलान कर लीजिएगा। बाकी अगर इसके बाद भी आपको कोई भी दिक्कत होती है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और एक चीज़ बता दूं, कम से कम 5 वैकेंसियाँ आपका इंतज़ार कर रही हैं टाइपिंग के लिए, और धीरे धीरे आपकी टाइपिंग भी जो है टफ होने वाली है, क्योंकि आप जैसा देख रहे हैं एनटीपीसी एग्ज़ाम में आपको बैक स्पेस अलाउ नहीं किया गया है। जो आपकी यूपीपीसीएल की वैकेंसी आई है उसमें हिंदी की स्पीड बढ़ा के 30 कर दी गई है और इंग्लिश की 35 कर दी गई है। तो आप ध्यान रखिएगा, जितना जल्दी आप टाइपिंग सीख लेंगे उतना ही अच्छा रहेगा, क्योंकि धीमे धीमे टाइपिंग करना कठिन होने वाला है। अगर एआरओ का एग्ज़ाम किसी ने दिया होगा तो बता सकता है कि आपकी जो टाइपिंग हुई थी एआरओ में, उसमें वर्ड हाईलाइट नहीं हो रहे थे और वर्ड काफ़ी छोटे छोटे थे। तो ये सब चीज़ आप ध्यान रखिएगा, धीरे धीरे टाइपिंग भी टफ हो रही है, तो आप जितना जल्दी सीख लेंगे उतना ही आपको बेनिफिट रहेगा। और एक बार टाइपिंग आप सीख लेते हैं तो काफ़ी कंपटीशन से आप बच जाते हैं, और यहाँ पर जो कंपटीशन है थोड़ा कम हो जाता है। बाकी आपको कोई भी दिक्कत हो कमेंट करिए, हम आपकी हर बात का जवाब ज़रूर देंगे। आप ऐसा नहीं है कि आप कमेंट करेंगे हम आपको ऐसे ही नहीं छोड़ेंगे, आप जो भी बोलेंगे, जो भी दिक्कत होगी टाइपिंग करने में हम आपको ज़रूर बताएंगे। और निश्चित रूप से अगर आप मेरी बातों को फॉलो कर लेते हैं तो आप घर पर ही 50 की स्पीड लाएंगे और किसी भी एग्ज़ाम में फ़ेल नहीं होंगे, ये मैं गारंटी देके कह सकता हूँ। और जो 2016 वाले बच्चे और 2019 वाले बच्चे जुड़े होंगे उनसे आप पूछ लीजिएगा, या वो कमेंट करके बताएं कि हमारे वीडियो से आपको कितना लाभ हुआ था। बाकी पढ़ते रहिए, तैयारी करते रहिए। धन्यवाद।